एक साइंसदान जिसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, उसने एक दिलचस्प बयान दिया था कि ये कायनात हमारी सोच से कहीं ज्यादा अजीब है। मुझे ये समझ नहीं आती कि कौन ऐसा शख्स होगा जो मौजूदा मॉडर्न दौर का इदराक रखता हो और इस बात की अहमियत को न जान सके कि अमेरिका ने यूरोप और दुनिया के कई ममालिक की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा किया है। कुरान हकीम तो तमाम जमाओ मकां के लिए है। हम फिर इसी सवाल पर आ गए हैं कि आज के ये फिरौन कौन लोग हैं। एक मुसलमान की हैसियत से हर कोई जानता है कि कुरान किसी एक खास जगह या वक्त के लिए नाजिल नहीं हुआ, बल्कि तमाम जमाओ मकां और इंसानियत की भलाई के लिए आया है। ये बात हमें जहन नशीन रखनी होगी, फिरौन के परिस्तार कौन से लोग हैं। फ्री मेसन वो खुफिया सोसाइटी है जिसने इन खुफिया अलूम को राज में रखा और मौजूदा जमाने तक पहुंचा दिया। जिस स्ट्रक्चर के तहत दुनिया के निजाम को चलाया जा रहा है, इसमें चंद अफराद अहम रोल अदा करते हैं। इसकी मिसाल रूसी गुड़ियों जैसी है, एक गुड़िया के अंदर कई और गुड़ियां मौजूद होती हैं। मैं इसे एक जाल करार देता हूँ जिसमें ये सब फिट हो जाते हैं। ये एक इल्यूमिनाती तंजीम के मेंबर हैं जो अपने आप को खुफिया उलूम से मुनव्वर समझते हैं, वो इल्म जो हम लोगों तक नहीं पहुंचता। अब तक ये हकीकत सामने आ गई है कि एक मखसूस ग्रुप ने तारीख में अपनी सरगर्मियां जारी रखी और इन लोगों ने फिरौनियत का सिस्टम अपनाए रखा।
دنیا میں شہرت یافتہ افراد کی کثیر تعداد اس طرح کی رسومات ادا کرتی ہے جو تاریخ میں مصر اور بابل میں کرتی تھی۔ یہ سلسلہ لگاتار چلا آ رہا ہے، اس کا تسلسل کہیں نہیں ٹوٹا۔ الومناتی گروپ نے ہزاروں سال پہلے فرعون اور ان کے جادوگروں سے حاصل کردہ رازوں کو اپنے سسٹم کا حصہ بنائے رکھا ہے۔ ان خفیہ علوم کے حصول کے بعد الومناتی نے دنیا بھر میں اپنا اثر و رسوخ بڑھایا اور لوگوں کے ذہنوں پر کنٹرول حاصل کرنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہو گئے۔ ان علوم میں جنات اور روحوں سے رابطہ کرنے کے طریقے بتائے گئے۔ یہ لوگ اپنے اداروں اور عمارتوں کے اندر اور باہر سانپوں والے سائنس اور لوگوز استعمال کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ان کے اسکولوں میں جنات سے رابطے کی تعلیم دی جاتی ہے۔ یہ جن انہیں اپنی اپنی فیلڈ میں کامیابی دلانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے عالمی سطح پر اس گروپ کے لوگ دنیا بھر میں اعلی عہدوں پر فائز ہیں۔ ورلڈ بینک کا سربراہ جیمز ولفنسن بھی اس نیٹ ورک کا ممبر ہے۔ جرمنی کا چانسلر، امریکی صدور کا تو ایک سلسلہ ہے، اسی طرح نیٹو کے سیکرٹری جنرلز بھی ہیں۔ بہت سے لوگ ان مشہور شخصیات کے ناموں سے واقف ہیں جو ان خفیہ تنظیموں سے وابستہ ہیں، جیسے کہ ہنری کیسنجر، ڈیوڈ راکفیلر وغیرہ وغیرہ۔ لیکن ان کے علاوہ ہزاروں طاقتور ترین افراد بھی ان خفیہ تنظیموں سے منسلک ہیں۔ at the inner core of these secret societies. اب تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ اب پھر سے الومناتی نے قدیم مخروطی سٹرکچر پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے اور اپنی من پسند ایلیٹ کو اعلی مقامات پر فائز کر رہے ہیں۔ یہ گروپ دنیا بھر میں مذہبی، اقتصادی، زراعت، میڈیکل اور جوڈیشل شعبوں پر چھا گئی ہے۔ جب تک آپ اس سسٹم کا حصہ نہیں بنتے، آپ کے لیے کسی بھی پروڈکٹ یا سروس کا حصول بہت مشکل اور مہنگا بنا دیا جاتا ہے۔ یہ مخروطی سٹرکچر نہ صرف میڈیسنز کو کنٹرول کرتا ہے بلکہ دولت کی تقسیم پر بھی قدرت رکھتا ہے، جس کی وجہ سے قرضوں کے بوجھ تلے دبی ہوئی سوئی ہوئی عوام بل بلا رہی ہے۔ الومناتی گروپ نے بڑے کمال سے پسی ہوئی عوام کو اپنے مسحور کن ہتھ کنڈوں سے پھنسا رکھا ہے، جس کی وجہ سے انہیں احساس ہی نہیں ہوتا کہ ان کا استحصال کیا جا رہا ہے۔ اس گروپ نے کالے علم کی بدولت حاصل ہونے والی قوت کا استعمال کرتے ہوئے فلم، ٹیلی ویژن اور موسیقی پر اپنا کنٹرول حاصل کیا ہے۔ یہ گروپ اس قوت کی بدولت لوگوں کے ذہنوں کو کنٹرول کرتا ہے۔ یہ ٹیکنیک غیر محسوس طریقے سے لوگوں کے لاشعور میں اپنے نظریات ٹھوس رہی ہے۔ Saddam Hussein. Global terrorism. انسانی ذہن کو کنٹرول کرنے کے انہی طور طریقوں کی بدولت الومناتی گروپ اپنے مخصوص ایجنڈے پر عمل کرانے میں کامیاب ہے۔ یہ کوئی اولڈ بوائے نیٹورک نہیں ہے، یہ کوئی تم میرا خیال رکھو میں تمہارا خیال رکھوں گا والی بات بھی نہیں ہے۔
ये इस तरह की बात भी नहीं है कि तुम्हारी टाई मेरे जैसी है तो तुम मेरे लिए ठीक हो। ये तो एक ऐसा खूनी रिश्ता रखने वाली नस्ल है जो अपनी मर्जी और नजरियात दूसरों पर ठोंसना चाहते हैं और पूरी दुनिया को कंट्रोल करना चाहते हैं। अमरीकी डॉलर के पीछे उनकी एक मोहर जब्त है, ये ग्रेट अमेरिका की सील है, वो इसे सील कहते हैं। इस सील के पीछे एक मखरूती इमारत है, इस मखरूती इमारत के ऊपर एक आंख मुअल्लक है। अगर आप गौर से देखें, मखरूती इमारत का ऊपरी हिस्सा नहीं है, ये आंख इमारत के ऊपर है, ये नीचे नहीं आएगी, क्योंकि वो समझते हैं कि जब तक इनका मेसोनिक प्रोजेक्ट खत्म नहीं हो जाता, जैसे उन्होंने नीचे लिखा है, नोवस ओडो सिक्लोरम और फिर एन्युएट ओसियोप्टिस, वो हमारी प्रोजेक्ट से खुश है, मतलब उनका खुदा प्रोजेक्ट से खुश है। ये आंख वाला हिस्सा जब तक नीचे नहीं आएगा। लेकिन सवाल ये है, ये मंसूबा है क्या? ये कौन सा प्रोजेक्ट है जिसे इनका खुदा खुश है? एक छोटे से मुल्क से कहीं ज्यादा दांव पर लगा हुआ है। ये एक बहुत बड़ा ख्याल है, एक नया आलमी निजाम। चंद लोग पूरी दुनिया को कंट्रोल नहीं कर सकते, मगर कर रहे हैं। सोचने की बात यह है कि इस ग्रुप ने फिरौनों के खुफिया उलूम कैसे हासिल कर लिए और एक ऐसी मखरूती सोसाइटी की बुनियाद रखी जहां चंद अफराद की खिदमत करने के लिए लाखों लोग मौजूद हैं। हमारा सफर मकदूनिया के एक फिलिप की कहानी से शुरू होता है जो सिकंदर आजम का बाप था। रिसर्च से पता चला है कि सिकंदर आजम की नस्ल ना सिर्फ फिरौन रेमेसिस दोयम से जा मिलती है, बल्कि इसका ताल्लुक क्लियोपेट्रा, मार्क एंथोनी और जूलियस सीजर से भी मिलता है। अगर हम कदीम यूनान की तारीख पर नजर डालें तो ये बात वाज़ह होती है कि रोम के शाह कॉन्स्टेनाइन का खूनी रिश्ता भी इन्हीं लोगों से जा मिलता है। और एक और जिक्र दिलचस्पी का बायस है कि इनका खूनी रिश्ता बाद में फ्रांस के और फिर बर्तानिया के शाही खानदानों से जा मिलता है। बरतानवी शाही खानदान का एक फर्द अमेरिका में आबाद हो गया जिसका नाम जॉर्ज बुश है और यह शख्स फिरौन रेमेसिस की नस्ल से है। इस तारीखी पस मंजर में जब वो अपने मुमताज आबाओ अजदाद की बात करते हैं तो इसका मतलब फिरौन रेमेसिस दोयम ही से होता है। अब हमें मालूम है कि अमरीकी नायब सदर डिक चेनी और बराक ओबामा दूर के रिश्तेदार हैं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट ने तहकीकात शुरू कर दी है। मैं आपके सामने अमरीका के 41वें सदर और बेहतरीन वालिद को पेश कर रहा हूँ। हम सब इसके बाप को जानते हैं, लेकिन इसके रिश्ते के कजन को कौन जानता है? इसके खानदान का शजरा एक वेबसाइट ancestry.com ने जारी किया है। डिक चेनी एक ऐसा शख्स है जो किसी भी वक्त सदर बन सकता है। वो दर हकीकत बुश का कजन है। इसकी नवी पोस्ट डिक चेनी से मिलती है। डिक चेनी का दूर का कजन बराक ओबामा भी जॉर्ज बुश के 11वीं पोस्ट से है और दूर का कजन है। बराक ओबामा ने कहा है कि वो डिक चेनी का रिश्तेदार नहीं है, लेकिन ब्रैड पिट का कहना है कि अगर ये सच है तो फिर उसके साथ मिलना बहुत अच्छा रहेगा।